दे दो अच्छा विलेज भाई फोटो तो देखो ना कहां है विलेज भाई वीके सोच से फोटो निकाल के साइड में फोटो निकाल भाई क्या है मतलब मान गया भाई फायदा क्या माइनस कर देगा फायदा नहीं कुछ तो बोलो बोलो ना बोलोगे नहीं बोलो क्या हो गया बोलो बोलो ना क्या हो गया ये स्टूडेंट फोड़ दिया फोड़ दिया चेक करा फोल्डर दो सेट से लग रही है ना गलफा नहीं है धक्का नहीं मतलब फोल्डर कर दो मैं आपको सेट लेके आओ सुनो अंकल वीडियो नहीं बन बात करने आ रहे घंटे हां वीडियो करा फिर बात करो गाड़ी डालते नहीं आओ मुकेश भाई वहां जाना है मेरे से फोन करेंगे किसी को नहीं किया भाई सौ रुपये चस्का जे 100 का जे कब चस्का गिलास हेलो कानूर मुझे ये नहीं बोला इसको हाँ और उसमें लगा देना उधर पे लेना है उधर पे लेना बारिश करके बता के नहीं क्या माइनस करके नहीं कल आपने किसी ने ये नहीं बोला ठीक है भाई बताते बता बारिश करके नहीं था मुझे किसी ने बोला नहीं हाँ। मुझे कोई ने सिर्फ ये बोला इसको उतार के आप रख लेना अन्य को लगा देना 50 रुपये का थोड़ा टाइम लगा उसने बोला कोई बात नहीं उतार के दे दो आप उतार के रख लिया लिया लगाते तो ठीक है शुभम भाई ठीक है